हे गाइस, हम जा रहे हैं गोरखपुर। सो अब हम निकल चुके हैं और तो यहाँ हमने सामान वगैरह रखा है, तो अभी हम पहुँचने वाले हैं गोरखपुर। गाइस हम नीचे उतर चुके हैं, अभी हम ऑटो में बैठे हुए हैं। तो ठीक है, अब आपको पहुँचने के बाद मिलते हैं। गाइस हम अपने घर पहुँच चुके हैं, इसका हम आपको होम टूर देंगे बहुत जल्द। गाइस यहाँ रात हो चुकी है, तो अभी हम जा रहे हैं छत पे सोने, क्योंकि वहाँ बहुत ठंडी हवा आ रही है। गाइस हम जा रहे हैं सोने, तो यहाँ हमारी मच्छरदानी लगी है, क्योंकि हमें मॉस्किटो बाइट चलेंगे इसलिए। सो गुड नाइट, बाय।